उम्मीद करते हैं सब लोग अच्छे ही होंगे। आज फिर आपका स्वागत है मैकेनिकल लाइन में। ये देखो हमारा फोर्क लिफ्टर है ना, इसका सिलेंडर की सापट टूट गई है। ये हमने फोर्क लिफ्टर खोला आज। वो लाइन से बाहर है बट कर लेंगे, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये देखो इसका फोर्क लिफ्टर का सिलेंडर है ये। खराब है।